નમસ્કાર દર્શક મિત્રો, અતિથિમાં ફરી એકવાર આપનું સ્વાગત છે. અતિથિ એટલે એવો કાર્યક્રમ કે જે કાર્યક્રમમાં વિશિષ્ટ વ્યક્તિત્વ સાથે આપની મુલાકાત કરાવે છે અને વાતો કરીએ છીએ. આજે એક એવો ચહેરો, સ્વીટ ફેસ, કે નામ આવે એટલે તરત જ એ ચહેરો આપણે આંખો બંધ કરીએ તો પણ આપણી સામે આવી જાય. પૂનમ ઢિલ્લોનજી આજ હમારે સાથ હૈ. પૂનમજી, મેરે હિસાબ સે પૂનમ નામ જો હૈ યે જબ ભી બના હોગા યે હટકે મુજે ખાસ પૂછના હૈ, ક્યોંકિ સબકો મજબૂર કિયા હોગા જબ પૂનમજી ને જન્મ લિયા, વો ફેસ દેખ કે વો ગોરાપન દેખ કે ડિસાઈડ કર દિયા હોગા ઇસમેં પૂનમ કે અલાવા જો પૂનમ કા ચાંદ જિસ તરહ સે ચમકતા હૈ યે નામ પૂનમ કે અલાવા કોઈ હોઈ નહીં સકતા. ક્યા થી વો નામ? કિસને? ફૂફીજી ને યા સ્પેશિયલ કુછ પ્રિન્સિપાલ મમ્મી ને યા એસ્ટ્રોનોટ પાપા ને? કિસને બનાયા યે? બેસિકલી તો યે નામ આઈ થિંક ઉસ ટાઈમ કા શાયદ પોપ્યુલર હોગા યા બાદ મેં હુઆ પતા નહીં, બટ મેરી જનરેશન મેં મેં કાફી પૂનમ્સ કો જાનતી હું. ઓર સબકા ચહેરા ઇતના ગોલ નહીં હૈ ઓર ઇતના ગોરા ભી નહીં હૈ. અબ ગોરા તો મુજે માલૂમ નહીં, બટ મુજે લગતા હૈ મૂન ફેસ જો બોલતે હૈ તો શાયદ ઉસકો નામ કો લિવ અપ કરને કે લિયે મેરા ચહેરા ભી વૈસા થોડા સા મૂન ફેસ બન ગયા. મૂન ફેસ બન ગયા મતલબ એ નામ કિસને લગા? જો ભી પેરેન્ટ્સ નહીં રખા. પેરેન્ટ્સ આઈ થિંક આપસ મેં ઉન્હોને સહમતિ બના કે રખા હે, શાયદ ઉસ બારે બારે મેં કુછ ઝ્યાદા ઝઘડા નહીં હુઆ હોગા. ઓકે ઓકે. અગેન અગેન મેને જો શરૂ મેં બોલા કે એસ્ટ્રોનોટ પાપા, એસ્ટ્રોનોટ નહીં, એરોનોટિકલ, એરોનોટિકલ, એરોનોટિકલ યા એરોનોટિકલ એન્જિનિયર ઓર પ્રિન્સિપાલ મમ્મી જી. જબ મમ્મી ટીચર હોતી હે ઓર ઉસમે ભી પ્રિન્સિપાલ, તો નોર્મલી એક વો હોતા હે, સબકો લગતા હે કે બોસ ટ્રીક હોગી મમ્મી. ડિસિપ્લિનરી મામલે મેં તો થોડા ભી કોમ્પ્રોમાઇઝ નહીં કરતે હોંગે. આપકા અનુભવ ક્યા હૈ કે યે બાત સહી હૈ કે જો ટીચિંગ લાઇન મેં હૈ પ્રિસાઇઝ એક ડિમાન્ડ કરતે અપને બચ્ચો સે કે યે તો આપકો કરના હી હૈ? આઈ થિંક મેરી મમ્મી બિલકુલ હી ઉનકા ઉલ્ટ થી. બિલકુલ કભી ભી મુજે ડાંટ નહીં પડી અપની મમ્મી સે, લાઇફ મેં કભી નહીં ડાંટ પડી. માર કા તો સવાલ હી નહીં પેદા હોતા કે મમ્મી સે કભી ના ડાંટ પડી હૈ ના કભી થપ્પડ પડા હૈ. ઓર કિસી ભી કિસમ કી સ્ટ્રિક્ટનેસ મુજે યાદ હી નહીં મમ્મી કે બારે મેં. બહોત સોફ્ટ થી મમ્મી, બહોત ઝ્યાદા હી કેરિંગ એઝ અ મધર થી. સારા ટાઈમ ફિકર કરતી રહેતી થી, મુજે લગતા થા હર બાત કે લિયે આપ ઇતની ચિંતા ક્યું કરતી હૈ, ઠીક તો હોયેગા, લેટ હો ગયા, કુછ હો તો નહીં, યે તો નહીં હો ગયા, કોન્સ્ટન્ટલી બહોત હી પ્યાર ભરી થી. ઓર આઈ એમ વન્ડરિંગ કે સ્કૂલ મેં વો સ્ટ્રિક્ટ હોતી થી કે નહીં, કે વહાં પે ભી એસે હી મમ્મી કી તરહ રહેતી થી, બટ આઈ એમ હોપિંગ એન્ડ આઈ એમ શ્યોર વહાં પે તો થોડા ડિસિપ્લિન જરૂર રખતી હોંગી. ઓકે પૂનમજી, સ્વીટ 16 નોર્મલી કહા જાતા યે વર્ડ યુઝ હોતા હૈ ઓર મેરે હિસાબ સે યે 16 યે એજ ને હી આપકી લાઈફ મેં કમાલ કર દિયા, એક ટર્ન આયા 16 સાલ કી ઉમ્ર મેં. કહેતે હૈ કે અભી ભી આજ કી જનરેશન મેં 16 સાલ કી ઉમ્ર કી બચ્ચિયા બહોત મેચ્યોર્ડ હૈ. क्या हम एक्सपेक्ट करें कि वही मैच्योरिटी पूनम जी में थी जब 16 साल में वो रिकग्नाइज हुई एक ब्यूटीफुल फेस एट इंटेलेक्चुअल फेस के हिसाब से? क्या 16 साल में भी कि ऐसे खेलते खेलते ही पार्टिसिपेंट कर दिया था ब्यूटी कॉन्टेस्ट में और अचानक नाम उभर गया, या उससे पहले से एक ड्रीम था? क्योंकि मुझे मालूम है कि तारीफों के फूल तो बचपन से ही रूप के बारे में मिलते होंगे, તબી ડિસાઈડ કિયા થા? આપ ઇસ બારે મેં હેરાન હોંગે સુનકે કે યે મેં મતલબ બિલકુલ સચ બોલ રહી હું, લોગ માનતે નહીં હૈ. આઈ રિયલી ડિડન્ટ નો આઈ વોઝ ગુડ લુકિંગ એટ ઓલ. બિલકુલ મતલબ લોગ બોલતે હોંગે મુજે ધ્યાન મેં નહીં હૈ. મેં ગર્લ્સ સ્કૂલ મેં પડી હુઈ થી સિર્ફ, આઈ વોઝ ઇન અ કોન્વેન્ટ. ઓર અગર હમ ઝ્યાદા શીશા ભી દેખતે થે વહાં બોલતે ક્યા સારા ટાઈમ શીશે કે સામને ખડે રહેતે હો, વી વર નોટ અલાઉડ ટુ ડુ ઓલ ધીસ. કભી મેકઅપ નહીં લગાયા થા. ફિલ્મ મેં મેં આઈ તો જબ ફેસ પે હમારા જૈસે અભી હમ મેકઅપ કિયે હૈ તો મેં અપને મેકઅપ મેન કો બોલી નહીં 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 યે સબ મત લગાઓ મેરે ચહેરે પે. ઓર જબ બ્યુટી પેજન્ટ મેં હિસ્સા લિયા તો પહેલી વાર લિપસ્ટિક લગાઈ થી મેં એટ એજ ઓફ 16 ઓર 15 એન્ડ અ હાફ 16 જો ફેમિના વન નો ઇટ વોઝ એક્ચ્યુઅલી ઇઝ વીકલી. ઓકે ઓકે ઓકે. ઇટ વોઝ મિસ યંગ ઇન્ડિયા ક્યુકે ઉસ ટાઈમ પે અંડર 18 વોઝ મિસ યંગ ઇન્ડિયા એન્ડ ઓવર 18 વોઝ મિસ ઇન્ડિયા, વો સેગ્રીગેશન થા. ઓર એક્સિડેન્ટલી મુજે લગતા હૈ યે હો ગયા કે મેં ઉસ બ્યુટી પેજન્ટ મેં હિસ્સા લિયા, ક્યુકે કભી લાઈફ મેં દેખા નહીં થા બ્યુટી પેજન્ટ ક્યા હોતા હૈ. ટેલિવિઝન તો ઓફકોર્સ ઉસ ઇન ધ 1970s લેટ 70s આઈ નહીં થી ઇન્ડિયા મેં, તો કભી દેખા નહીં થા, સિર્ફ તસવીરે દેખી થી મેગઝીન મેં. ઓર ચંદીગઢ જૈસે શહેર મેં રહેતે હુએ તો એક સપના હી થા કે બોમ્બે કભી કોઈ જાયેગા. હમારા તો કોઈ કનેક્શન હી નહીં થા બોમ્બે સે, ફિલ્મ ઇન્ડસ્ટ્રી સે. માય ડેડ વોઝ
एरोनॉटिकल इंजीनियर, एयरफोर्स में थे, मेरी मम्मी भी एकेडमिक्स में थी, भाई उस वक्त मेडिकल कॉलेज में गए थे, तो मुझे तो कुछ कभी सपनों में भी नहीं सोचा था और इस इंडस्ट्री में आना होगा, इंडस्ट्री में जाना होगा, और कोई पहचान नहीं थी, फिल्में भी यश जी ने मेरी तस्वीर, ये जो मिस यंग इंडिया में हम विन किए एक्सीडेंटली, गलती से, जिससे खुद डर गए जीतने के बाद कि ओ माय गॉड अब सबको पता चल जाएगा हमारी सीक्रेट okay. और यश जी ने वो फोटो कहीं पे देखी तो उनको ये पता चला कि ऑब्वियसली हम मीडिया के हैं, तो ये प्रॉब्ली पिक्ड अप द फोन एंड कॉल्ड इज वीकली एंड सेड हु इज दिस गर्ल, सो दे सेड शी इज फ्रॉम चंडीगढ़, तो चंडीगढ़ में उन्होंने अपना कनेक्शन ढूंढा okay. मिस्टर बलवंत गार्की करके हैं, थिएटर चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी, पंजाब यूनिवर्सिटी के थिएटर इंचार्ज थे एंड उनको जानते हैं यश जी, सो बलवंत जी अप्रोच माई पेरेंट्स, उनको जानते थे, फर्स्ट रिएक्शन वॉज ऑफकोर्स नॉट, शी इज इन स्कूल, शी इज गोइंग टू बी स्टडी, तो करते कराते यश जी से फिर मिले, उन्होंने कहा छुट्टियों में हम दिल्ली में शूटिंग करें, आपको बॉम्बे आने की जरूरत भी नहीं है, तो त्रिशूल वॉज टोटली शॉर्ट इन दिल्ली, तो छुट्टियों में दिसंबर में शूटिंग कर रहे हैं, आपके विंटर हॉलीडेज इन पंजाब, विंटर हॉलीडेज आर क्वाइट लॉन्ग, सो वी सेड ओके वील कम एंड शूट, तो बड़ी एक्साइटमेंट में मैंने वो हाँ बोल दी, मम्मी तो इतनी नाराज़ थी मुझसे, आई थिंक एक डेढ़ साल तो सीधे मुंह बात ही नहीं की उन्होंने, ये क्या कर दिया, हमारी फैमिली का नाम, हमारे खानदान में किसी ने ये कैसे सोच लिया, वी ऑल इन टू डिफरेंट थिंग्स, बट धीरे धीरे आई मस्ट से दैट उनको ये समझ में आ गई थी कि इंडस्ट्री का जितना नाम खराब है, इतनी इंडस्ट्री खराब नहीं है, लोग मतलब 15-16 साल की लड़की को अगर पूनम जी बोल रहे हैं और इज्जत दे रहे हैं और मम्मी हर सके साथ आ सकती हैं, मेरे साथ आ सकती हैं, तो जाहिर है कि बहुत प्रोटेक्टिव भी थे, आई वाज स्टेइंग विद यश जी एंड हिज वाइफ पैम चोपड़ा जी, और बहुत एक फैमिली माहौल था, सो आई वाज क्वाइट प्रोटेक्टेड, मतलब वहां से हुआ ये पूनम से बबली का जन्म हुआ, हाँ बिल्कुल त्रिशूल की बबली या त्रिशूल की बबली वहाँ से पहचाना, अभी अभी वो दिक्कत है की बात करें, जो दिक्कत आती है क्योंकि आपने बताया कि कभी सोचा भी नहीं था, ऐसे स्कूल में पढ़ते थे, ऐसे फैमिली में थे कि जहाँ पे अपने ब्यूटी के बारे में, अपने अलग डिफरेंट टैलेंट के बारे में, मेरे हिसाब से ये कभी ये दिमाग में ये सोच भी नहीं आई होगी, बिकॉज ये बात ट्रेनिंग की होती है, एग्जैक्टली आज के दौर में तो आर्टिस्ट जब आते हैं कैमरा के सामने फुली ट्रेंड होते हैं, हॉर्स राइडिंग जानते हैं, कराटे स्विमिंग प्रॉपर आना है, जानते हैं, सब कुछ जानते हैं, बाकी कॉन्फिडेंस तो होता ही है, बट चंडीगढ़ की जो आपने बोला 15-16 साल की लड़की, आज के दौर की या बॉम्बे की उस टाइम की भी आवर से 11-12 साल की मतलब एक्सपोजर होगा, इनोसेंस एंड सिंप्लिसिटी, क्योंकि पहले तो दुनियादारी नहीं देखी थी, ऑल गर्ल्स स्कूल में पढ़े हैं, कभी बाहर नहीं गए हैं, वी वर नॉट अलाउड टू गो आउट इन द नाइट, 6 बजे के बाद पापा का बहुत स्ट्रिक्ट था कि अंधेरे में क्या जरूरत है लड़की को बाहर जाने की, हमारे नॉर्थ में ऐसा ही एक माहौल होता था, पता नहीं कैसा है, तो इट वॉज अ वेरी प्रोटेक्टेड एटमोसफियर, अब मेरे जो फ्रेंड्स हैं हम लोग, बिकॉज माई डैड वॉज इन द फोर्सेज, हम लोग के ऑफिस में ऐसे हैं, हम लोग टेनिस खेलने जाते थे, स्विमिंग करते थे, वो सब, तो हमारे फ्रेंड्स सब बोलते हैं कि कभी गलती से भी तुम्हारे से बात कर लें, पापा के सामने आ जाएं, तो ऐसी लुक मिलती थी, आई रिमेंबर माई डैड वन सेइंग हु आर दीज बॉयज, व्हाई हैव दे कम टू आवर हाउस, डरते थे सब हम लोग ऐसी चीज़ों से, तो आई नेवर थॉट कि हम फिल्म इंडस्ट्री में आ जाएंगे okay. और उसमें भी मतलब किसको क्रेडिट देना चाहेंगे, यश जी हैज सिलेक्टेड यू, उन्होंने सामने से लिया, जब आपने खुद ने बताया कि मैं नहीं जानती थी कि इस इंडस्ट्री के क्या क्या रूल्स होते हैं, पर्टिकुलर एक्टिंग, खास करके एक्टिंग जो है, इट्स अ टफ जॉब ओके, सो उस वक्त ट्रेनिंग सेशन, ग्रूमिंग ये हुआ था क्या, आपने आपको ये लकी मानते हैं कि पहला ही ब्रेक एक ऐसे डायरेक्टर के साथ जो जिस एक्टर में जो सबसे ज़्यादा अच्छा है वो बाहर निकालने की क्षमता जिसमें है, मैं एक्चुअली जिस तरह से मेरी लाइफ रही है, मैं डेस्टिनी में बिलीव करती हूँ काफ़ी हद तक, बिकॉज मैंने कोशिश नहीं की, मुझे समझ नहीं थी, ट्रेनिंग नहीं थी, फिर भी मुझे इस इंडस्ट्री में लेके आए, और जहाँ पे मेरे साथ अक्सर लाइफ में हुआ है कि एक भगवान मुझे रास्ता दिखाते हैं, कभी कुछ प्रॉब्लम होती है, उलझन होती है, उससे सॉल्व, हैव यू फायर्ड एट दैट टाइम शूटिंग में, कहीं ऐसी गलती हुई हो, पहला ही ब्रेक था, आप अगर मुझे उस टाइम पे जानते और मेरी एकदम सिंपल स्वीट सी एक 14-15-16 साल की जो चेहरा था, कोई उसे डांट नहीं सकता था आज जैसी होशियार लड़कियों में से बिल्कुल नहीं थी मैं,
But yes, I knew nothing about acting. मतलब डफर वर्ड तो नहीं यूज़ करना चाहूँगी, but बिल्कुल ही inexperienced. आपने बताया कि ये वर्ड से ही मैं लेके जाता हूँ बात को. आजकल की लड़की की तरह सीधे आ जाते हैं इस प्रेजेंट में. पास्ट की बात हो गई, भी प्रेजेंट में. What do you feel? क्या लगता है आज की इंडस्ट्री में, क्योंकि ये मैं क्रिटिक के सेंस में सुनना चाहता हूँ. अभी जो भी सेंटेंसेस आपके मुंह से निकलेंगे, आपके जो भी स्टेटमेंट होंगे, मैं एज अ क्रिटिक मैं जानना चाहता हूँ. इस इंडस्ट्री में आप रहे हो, इतने साल से इस इंडस्ट्री को नज़दीक से देखा है, इस इंडस्ट्री में खुद को सक्सेस भी देखा, खुद में कहीं फेलियर भी देखा, वो एरा और आज का एरा, क्या लगता है, बिल्कुल बदल गई है इंडस्ट्री? देखिए, मैं आपके ये सवाल पे जवाब देने से पहले मैं आपसे पूछूंगी, आप 70s और 80s की बात करें, हर तरीके में दुनिया बदल गई है. इंटरनेट था तब, नहीं था. एंड आज का दौर इतना ज़्यादा इवॉल्व्ड है, जैसे वो किताब है द वर्ल्ड इज़ फ्लैट. लिटरली टुडे देयर आर नो बाउंड्रीज, देयर आर नो यू नो अप्स एंड डाउन्स. एवरीथिंग जो आज अमेरिका में म्यूजिक बज रहा है, आज इधर के बच्चे सुन सकते हैं. जो इधर हिंदी फिल्म आज रिलीज हुई है, लोग कैनेडा में, यूएस में, यू नो जापान में देख सकते हैं. सो एवरीथिंग इज़ वेल कनेक्टेड. तो बच्चों की जो नॉलेज है, हमारे टाइम में हम सारा टाइम किताबें पढ़ते थे, आई मीन ऑब्सेसिव रीडर थे. पर आजकल किताबें पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है. आपको कुछ चाहिए, आप अपने मोबाइल में दो मिनट में आप रिसर्च कर सकते हैं. हम तो इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका खोल के रिसर्च करते थे, नोट्स बनाते थे, वो सब होता था. और वो भी वॉल्यूम वाली, इंटरनेट वाली, मतलब सीडी डीवीडीज वाली नहीं. तो वी हैव सीन एवोल्यूशन. मुझे लगता है कि पूनम जी इज़ वेरी प्रैक्टिकल. उनको मालूम है कि उनकी स्ट्रेंथ क्या है, उनकी वीकनेसेस क्या है. पूनम जी को अपनी जो भी स्ट्रेंथ है उनको अलग अलग तरीके से, जैसे आपने बताया कि लाइफ चेंज हुआ है, उसी तरीके से पूनम जी ने भी अपनी लाइफ में बहुत सारे बदलाव लाए. फिल्म, ब्यूटी कंटेस्ट, एक्टिंग, एक्टिंग के बाद सोशल एक्टिविटीज़, सोशल एक्टिविटीज़ के बाद कुछ मेकअप के बिजनेस में आ गए, वैनिटी में आ गए, उसके बाद सार्क के साथ जुड़ गए. अपने हिसाब से बहुत इमीडिएट बदलाव, क्योंकि ये क्वालिटीज़ बहुत कम लोगों में होती है. और शायद इसी वजह से आज पूनम जी कोई ना कोई मामले में लाइमलाइट में रहती है. कभी पॉलिटिकल पार्टी के साथ कहीं प्रचार में निकल गई. ये जो स्पेशल वर्च्यू है, क्या मानते हैं कि किससे आया है? खुद ने डिसाइड किया है ये, या बचपन से कोई एक सेंटेंस या किसी की हेल्प, किसी के विचारों से प्रभावित होके चेंजेस बार बार लाई है पूनम जी? यू ऑलवेज ऑलवेज कॉन्शियस अबाउट कि पूनम जी गुम नहीं होनी चाहिए कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं पूनम जी लाइमलाइट में रहनी चाहिए. नहीं, लाइमलाइट इज नॉट एट ऑल एन इश्यू, बट एक्टिव नो. मैं बहुत एक आई वुड से आई एम अ वेरी ओवर एनर्जाइज विद मल्टीटास्किंग. ओके, मैं अगर ये कर रही हूँ पर मेरा ध्यान इस पर भी होगा, इन्होंने अभी ऐसा कुछ हाथ उठाया तो मैं समझ गई इनका क्या बात हुई. उधर ये भी ध्यान है कि इतने बजे ये जाना है या किसी को उधर भेजा है. एट ऑल टाइम माय माइंड वर्क्स इन डिफरेंट ट्रैक्स इन अ वेरी पॉजिटिव वे. एंड ये नहीं कि डिस्ट्रैक्टेड रहती हूँ या ये काम ठीक से नहीं कर पाती. एंड ऑल माई फ्रेंड्स ऑलवेज टेल मी दैट माई गॉड हाउ मेनी थिंग्स यू हैंडल एंड जगल एट वन टाइम. If it is my children having to go to a class or to be picked up from somewhere or the exams are there or the notes or the project has to be done, I would try and be there. And most of the time our kids will tell, Mom, you please kar dena, main 2 baje bhi ghar aao to I'm sitting doing their printout, doing their research, doing it for them. So I enjoy all this. I feel life is to be, jitni usme har kshan mein, har pal mein, aap jitna kuch dal sake. Positive cheezein. Miss, always, always you try to expand your spectrum. You have to, na? Nahin to aap utne se jagah pe rahein, udhar kha pi ke, udhar so ke, ji bhi sakte hain. Vaise bhi hote hain, mendak ke. Normally, aapke era ke jo bhi industry ke log the, hero, hero ya heroine, you know, jo bhi stars the, wo kabhi, again, mujhe malum hai ki aap kisi ko criticize karna nahin chahte. Ye nahin lane ki wajah se hi, आज कहीं वो गर्ता में चले गए हैं, बिल्कुल पास्ट बन गए. बात निकली तो हाँ ठीक है, उनका कहीं जिक्र हो गया तो हो गया, लेकिन ये गलती की वजह से ही ये इंडस्ट्री में से कई अच्छे अच्छे लोग थे जो कि भुलाते जाते हैं. यू नो आई थिंक बीइंग अवेयर आज के दौर में क्या हो रहा है,
keeping yourself up to date, not in the way of socially, but whether it's politically, whether it is world news. For me, मैं अपने आप को बहुत pride करती हूँ that I know exactly what's going on in the world, whether you in any country, in our country, in my state, in my industry. अपने आप को educate करती रहती हूँ, कोशिश तो करती हूँ. मुझे बहुत शौक है. I'm from the television industry now. मैं पर देखती सिर्फ daily. I'm only watching news. मेरा makeup man वगैरह बताएंगे makeup में बैठते ही only my news channels on. I love becoming very aware of what is happening. मुझे बहुत passion है इस चीज़ का. Okay, बात करेंगे. वक्त हुआ है छोटे से विराम का. बहुत सारी बातें करेंगे, परिवार की बातें करेंगे, बाकी बातें करेंगे, क्योंकि बहुत मजा आ रहा है हमारे व्यूअर को भी और खास करके मुझे भी. दर्शक मित्रों, समय दो मुझे विराम नो विराम बाद पूनम ढिल्लों जी साथ नहीं बात अंतिम तबका नहीं ब्रेक बात. ब्रेक बाद फिर एक और स्वागत है आप लोग कार्यक्रम अतिथि मां. पूनम जी, ब्रेक से पहले आपने बताया बच्चों के बारे में, इतनी अपडेट रहने वाली मम्मी के बच्चे, बट ऑब्वियस है कि जितना भी फीडिंग खुद मम्मी करती है बाहर की अपडेट होती रहती है, बच्चों को भी पास ऑन करती होगी और बच्चों से एक्सपेक्टेशन बहुत होगी जो कि आपके मम्मी पापा को नहीं थी, उससे कई गुना एक्सपेक्टेशन इस मम्मी को अपने बच्चों के लिए होगी. इज इट सो? एक्सपेक्टेशन हर माँ बाप को अपने बच्चों से होती है, पॉजिटिव तरीके से, अपने लिए नहीं, खुद के लिए, उनके लिए, कि उनकी लाइफ अच्छी बने, वो लाइफ में कुछ करें और जितनी उनकी टैलेंट है, कैपेसिटी है, उतनी तो उभर के आए, वेस्ट नहीं करें अपनी किसी चीज़ को. आई वुड से कि मेरे पेरेंट्स ने कुछ तो सही किया होगा कि हमारे सारे, आई हैव अ सिस्टर एंड आई हैड अ ब्रदर हू आई लॉस्ट रिसेंटली, वाज आल्सो अ डॉक्टर. वो दोनों भाई बहन मेरे डॉक्टर्स थे एंड आई थिंक वन ऑफ द बेस्ट डॉक्टर्स. माई सिस्टर्स ऑल्सो डॉक्टर. हमें हमेशा एज इंडिपेंडेंट चिल्ड्रन अपनी थॉट में, अपनी एजुकेशन में, दे ऑलवेज गिव अस फ्रीडम. तो मैं कोशिश करती हूँ वो फ्रीडम मैं अपने बच्चों को दूँ अपनी सोच में, कि आपको यही करना है, यही करियर, यही पढ़ाई, ऐसा नहीं. बट यस, मैं उनको आज के दौर में ना बच्चों को पढ़ने लिखने का इतना शौक नहीं है बिकॉज टू मैनी डिस्ट्रैक्शंस. तो आफ्टर अ सर्टन एज आप उनको कहते हैं आपकी जो हुनर है, आपकी जो टैलेंट है, आप उसमें बढ़िए, बट डोंट वेस्ट योर सेल्फ. किसी भी चीज़ में आप अपनी कैपेबिलिटी को दबा के मत रखिए. इफ़ यू वांट टू बी एन एक्टर, वर्क हार्ड टुवर्ड्स इट. इफ़ यू वांट टू बी एन एनिमल लवर और बिकम इवन अ वेट, डू हार्ड वर्क ऑन इट. सो दैट इज़ माई ओनली दिस थिंग विद देम. हाँ, ये ज़रूर है, उनको कुछ भी सवाल दुनिया का पूछना होता है, दे कम टू मी, दे थिंक मॉम इज़ एन एनसाइक्लोपीडिया. पूनम जी को अगर किसी फेस रीडर के सामने मैं अगर कोशिश करूं, कोई एक फेस रीडर अगर पूनम जी को देखे तो इतना तो पक्का कहेंगे कि पूनम जी इज वेरी इमोशनल. कौन सा ऐसा इंसिडेंट है जो अगर याद आते ही आंख नमी हो जाती? वेल, आई थिंक जिसने अपनी लाइफ में दोनों पेरेंट्स को बहुत यंग एज पे लूज किया हो, उससे बड़ी कोई बड़ी बात नहीं होती. मैंने सोची थी टिल आई लॉस्ट माय ब्रदर रिसेंटली. फॉर मी दैट वाज अ वेरी वेरी बिग इमोशनल शॉक बिकॉज फैमिली हमारी बहुत छोटी है, जस्ट हैव अ सिस्टर एंड हिम. सो दैट वाज द मोस्ट हर्टफुल थिंग जो मेरी लाइफ में, क्योंकि मैं एनालाइज भी करती हूँ कि ऐसा आई लॉस्ट माई पेरेंट्स जो मैं इतनी शैटर्ड थी, बट दिस आई एम नॉट स्टिल एबल टू कम टू टर्म्स विद. बट तब लगता था वी हैड ईच अदर, भाई बहन थे आपस में, वी कुड टेक इट टुगेदर, बट लूजिंग माय एल्डर ब्रदर वाज. बहुत सारी यादें जुड़ी होगी भाई के साथ, एल्डर ब्रदर के साथ, ऐसा कोई, क्योंकि मुझे मालूम है कि अभी अगर बात नहीं, कोई ऐसा एक किस्सा जो भाई के साथ वाला वो कभी नहीं भूल पाएंगे? ऐसे तो बहुत किस्से हैं, बट मतलब जस्ट टू गिव यू एन एग्जाम्पल ऑफ हिज लव एंड जेनरॉसिटी. हम वो यूके में रहते थे, लंदन में, लंदन के पास. हर साल हम वहाँ जाते हैं उनके पास. जिस तरीके से ही वुड लुक आफ्टर माई चिल्ड्रन, माई सेल्फ, मतलब एंटर करते ही वुड हैंड मी अ क्रेडिट कार्ड एंड
platinum Barclays card and say, this is for you and to my sister. So I would say, yeah, bhai, it's okay. No, just keep it. Kahin pe bhi, so I would say like, I'm okay for money, you don't have to. No, you keep it. Har saal, year after year, mere bachchon ko le jaate the, unta bachche chote the, Toys R Us mein, gaadi ki dikki bhar ke toys, kabhi humne khud nahi kharide, bhai sab dikki deta tha. But the most emotional was, abhi recently in February, he called me and he said, Poonam, abhi wo credit cards mein na, abhi security pin ki zarurat hai, sign se nahi chalega. So your new card has come. So I said, okay, bhai, I'm coming in June. So he says, no, I'm sending it to you. I said, bhai, India mein mujhe kya karna hai? Foreign ka credit card. He said, no, I'm just yours? Mailing it to you. I said, bhai, I'm coming in June. It's fixed, I'll take it that time. No, aaj kal internet pe ye cheeze order karni pade, so they don't accept Indian card. So I'm sending it to you. So, jab teesri baar, chauthi baar maine argue kiya, I said, bhai, gum jayega, courier mein kyun bheje ho? So his one line was, if it makes your brother happy, do you have any problems with that? So he's mailed me that credit card. And of course, I'm to go in June, but he's not there, in June. So that was one of my recent thoughts on my brother, just to tell you what kind of brother I have. Agar ek kalpana kare ki agar bhai aapki awaaz sun rahe hai aur aapka message, kya kehna chahenge unko? जैसे कि सीधी आवाज उनको पहुंच रही है तो सुनते हैं, मेरी सब बातें सुनते हैं, मैं हर रोज उनसे बात करती हूं। पूनम जी, एट लास्ट पूनम जी के मुंह से हम वो गापूची गापूची गम गम गाना सुनना चाहते हैं, एक लाइन। मैं अपनी प्लेबैक सिंगर को भी बुलाऊं यहां पे है पीछे पे। वो गाना एक बहुत क्यूट सा गाना था और मैं गाने की कोशिश तो बिल्कुल नहीं करूंगी, बट मैं ये कहूंगी कि वो बहुत ऑकवर्ड गाना था मेरे लिए, क्योंकि मुझे डांस करना भी नहीं आता था, हिलना भी नहीं आता था, बट फिर भी बहुत प्यारा थोड़ा था गाना। के प्लीज। गापुची गापुची गम गम, किशिकी गम गम, गापुची गापुची गम गम। थैंक यू वेरी मच पूनम जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। दर्शक मित्रों, आती बात पूनम ढिल्लों जी साथ, खूब दिल खोली ने पोतानी अंतरंग बातों करी। ફરી મળીશું નેક્સ્ટ એપિસોડમાં આવાજ એક ખૂબસૂરત અતિથિ સાથે, ત્યાં સુધી રજા, નમસ્કાર, થેન્ક યુ વેરી મચ, થેન્ક્સ અગેન, થેન્ક યુ વેરી મચ, વોઝ વન્ડરફુલ ટોકિંગ ટુ યુ।